रहता आ जाए बस। क्या ये लो चटनी आ गई। मेरा चम्मच तो है ही तू नहीं। हाथ से खा, हाथ से। अब्बा जी, फिर मुर्गी ले आऊं इनके लिए? अभी इनको चावल खाने दो, थोड़ी देर बाद मुर्गी ले आना। मुझे लगता है मुर्गी भी बनाई हुई है शेख साहब ने। चावल थोड़े थोड़े खाओ। हाँ थोड़े थोड़े खाते हैं। शेख साहब मुर्गी भी बनाई हुई है। हाँ हाँ, मुर्गी वाकई है। आप लोग सही स्पीड से बिरयानी नहीं खा रहे। शेख साहब हमारी स्पीड इतनी ही होती है, हम आराम से खाते हैं। और वैसे भी मुझे चावल अच्छे नहीं लगते। मेरा वैसे मैदे का मसला है, मैं कम ही खाता हूँ। मैंने भी बहुत खा लिए हैं। अब्बा जी, अब ले आऊं मुर्गी इनके लिए? हाँ, इनको बिरयानी तो खाने दो।